बर्तमान बड़ खबर जहाँकि स्कूल और कॉलेज छात्र छात्री बड़ सूचना तेरे प्रबल वर्षा बंद रहिबो स्कूल कॉलेज सरकार कले बड़ घोषणा स्कूल पिला भारी खुशी वर्षा रेड अलर्ट जारी बंद रहिबो स्कूल कॉलेज तेरे जानतु केउठी कौन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछोते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेरे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखतातो तेरे तमिलनाडुर चेंगालपट्टू और कुडालोर समेत 4टी जिला रेड अलर्ट जारी कर और आसंता काली चेन्नई और कांचीपुरम समेत 12टी जिला ऑरेंज अलर्ट जारी कर बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होगा जो आज रामनाथपुरम पुडुकोट्टाई तांजाभुर तिरुभरूर नागापट्टनम माइलादुथुराई कुडालोर और भिलुपुरम रे अत्यंत प्रबल वर्षा रेड अलर्ट जारी कर पुडुचेरी और करिकाल रेड अलर्ट जारी कर आज चेंगालपट्टू कलाकुरिची पराम्बालूर आर्यालूर थुतुकुड़ी थिरुनेलवेली और कन्याकुमारी समेत 10टी जिले में प्रबल वर्षा एक ऑरेंज अलर्ट जारी कर आज 3 दिन अत्यंत प्रबल वर्षा चेन्नई कांचीपुरम और तिरुभल्लूर 3टी जिला एक ऑरेंज अलर्ट जारी कर आसंता काली 4टी जिला चेंगालपट्टू भिलुपुरम कुडालोर माइलादुथुराई और पुडुचेरी अत्यंत प्रबल वर्षा रेड अलर्ट जारी कर तेज आसंता काली रानीपेट तिरुवन्नामलाई कलाकुरिची पेराम्बालूर आर्यालूर थांजाभुर और नागापट्टनम जिला एक ऑरेंज अलर्ट जारी कर सतर्कतामूलक पदक्षेप स्वरूप वर्षार तीव्रता उपरे निर्भर कर संपृक्त जिला कलेक्टर माने साधारणतः स्कूल और कॉलेज छुट्टी घोषणा करते तमिलनाडुर विभिन्न जिला को रेड ऑरेंज अलर्ट दि जाता बेले एपर्यंत स्कूल और कॉलेज कौन छुट्टी घोषणा कर तथापि वर्षार तीव्रता उपरे निर्भर कर सन्धार एथि घोषणा होबार संभावना रही।